हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके पास लेके आया हूँ ये टाइप सी की डाटा केबल। ये फोटोनिक्स कंपनी की है, ये देख सकते हैं आप। कनेक्ट एल टाइप सी केबल, ये देखिए। ये मैंने बेसिकली अमेजोन से ऑर्डर की है, ठीक है। ऐसी केबल मैं पहले यूज़ करता था, पर मुझे गाड़ी में एक डाटा केबल चाहिए थी, तो मैंने ये टाइप सी की फोटोनिक्स की डाटा केबल ऑर्डर की है। ये मुझे ओनली 130 रुपीज़ की मिली, 129 रुपीज़ की मिली, 130 नहीं 129 रुपीज़ की मिली है। ये देखिए, ये देखिए 6 मंथ की वारंटी के साथ मिली है। ये ऑनलाइन मैंने मंगाई है अमेजोन से। प्राइस इसमें लिखा है 699, पर आपको अमेजोन से 129 की ऑनलाइन मिल जाएगी। ये है, ये देखिए, ये है। आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं, ठीक है। 129 की है ओनली। इसका प्रोडक्ट का बाय लिंक जो है, ये मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। वहाँ से आप सिंगल क्लिक पे इस प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं अमेजोन से, ठीक है। 1 to 2 डेज में ये आपके घर पर डिलीवर हो जाएगी और आप यूज़ कर सकते हैं टाइप सी केबल अपने फ़ोन के लिए, जब गाड़ी में आपको चार्जिंग करनी है, ठीक है। चलिए, मैं इसको खोल कर दिखा रहा हूँ आपको। ये है आपकी, ये देखिए, ये कोई डाटा केबल है। इसके साथ ये इसका बैंड भी लगा है। देखो, ये देखिए, ये आपका यूज वो है, प्लग है, और ये आपकी टाइप सी प्लग है। ये देखिए, ठीक है। इस जो आपका प्रोडक्ट है, मेरी टाइप सी डाटा केबल फोटोनिक्स की, ये आप अमेजोन से इजीली खरीद सकते हैं। इसका बाय लिंक जो है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। 129 की मैंने खरीदी है, फ्री ऑफ डिलीवरी आई, ठीक है। अगर इसको अमेजोन प्राइस से खरीदते हैं तो सेम डे आपके ऑर्डर हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग टाइप सी डाटा केबल फ्रॉम फोटोनिक्स। थैंक यू।